तुडेय वी आर गोइंग टो रीड यॉर पूएम यलो डैफुडिल्स यलो मतलब आपका पीला कलर और डैफुडिल मतलब एक फ्लार होता है जो यलो कलर का होता है न ठीके इस तरह से याप आप पिक्चर्स दिख रहे हैं बहुत सारी ठीके और एक बड़ासा फ्लार होता है उसके वारे में हम यहाँ पर आज पोई में पढ़ने वाले है यलो यलो डैफोडिल पीले पीले डैफोडिल जो फ्लार होता है dancing in the sun और वो sun जब निकलता है तो वो डांस करता है इधर उदर हिलता है हवा की बज़े से तो वो ऐसा लगता है जैसे डांस कर रहा हो और यलो यलो डैफोडिल फिर से जो पोईिटर फिर से बोलता है ओ यलो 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 प्यारे प्यारे से डैफोडिल इतने सुंदे से फ्लार you tell me spring has come तुमनें तुम बताते हों आमें कि season जो जो winters and summers के वीच का season होता है वो season आ गया है I can hear a blue bird sing और यह जो blue color का bird है यहां पर आपको दिख रहा है इस पर वो गाना गा रहा है वो अपनी आवाज में कुछ music produce कर रहा है और वो मुझे सुना ही दे रहा है ठीक है मैं मुझे सुन सकता हूं and here a robin call और एक छोटा सा robin क्या होता है एक छोटा bird होता है उसकी red color की breezed होती है ठीक है तो वो अवाज लगा रहा है वो भी मैं सुना ही दे रहा है बट yellow yellow daffodil तेंगे फिर वो कहता है कि लेकिन प्यारे प्यारे yellow yellow color के daffodil I love you most of all लेकिन इन सबसे प्यारा मुझे क्या लगता है तुम लगते हो तुम इतने सुन्दर सुन्दर फ्लारों सबसे अच्छे मुझे तुम लगते हो ठीक है this is your point that's it